नापाक कपड़े को मशीन में डालने से पहले क्या धोना ज़रूरी है? मर्द हजरात को जो एहतलाम होता है, अगर वो कपड़ा हम डायरेक्ट ऑटोमेटिक मशीन में डाल दें तो क्या वो कपड़ा पाक हो जाएगा, या पहले इस नापाक कपड़े को अलग से धोना होगा फिर मशीन में डालना होगा? देखो, ऑटोमेटिक मशीन अगर 3 दफ़ा धो के पानी निकाल देती है तो फिर तो कपड़ा पाक हो जाएगा। तो और अगर 3 दफ़ा धोने के प्रोसेस से नहीं गुजरती, यानी पूरा पानी आए उसमें अच्छी तरह धोए पानी निकले, फिर दोबारा पानी आए अच्छी तरह धोए फिर निकले, फिर तीसरी दफ़ा पानी आए अच्छी तरह धोए फिर निकले, तो 3 दफ़ा अगर ये प्रोसेस हो रहा है तो फिर तो कपड़ा पाक हो जाएगा। 3 दफ़ा ये अमल नहीं हो रहा तो फिर कपड़ा पाक नहीं होगा।